तो भाई अगर आप लोग हो एक मिडिल क्लास फैमिली से और आपको चाहिए गेमिंग पीसी, तो कभी भी अपने पेरेंट्स से जाके ये मत बोलना डायरेक्टली कि मुझे गेमिंग पीसी चाहिए, कूटे देंगे पकड़ के बहुत बुरे तरीके से। तो ये काम तो कभी मत करना। दूसरी चीज़, आप अपनी लिमिट देखो, अपने पेरेंट्स की लिमिट देखो, वो कितना अफोर्ड कर पाएंगे एक पीसी के लिए, गेमिंग पीसी के लिए नहीं, सिर्फ पीसी के लिए। तो आपको ये बताना है अपने घर में कि मुझे असाइनमेंट बनाने हैं, मुझे अपनी स्टडी करनी है, इन कामों के लिए मुझे पीसी चाहिए। तो आपको उसके लिए लिमिट भी देखनी पड़ेगी कि आपकी कितनी लिमिट है। मान लो आपके पेरेंट्स से 25-30 हज़ार तक का पीसी दे सकते हैं, लेकिन आप मांगते हो 50 हज़ार का, तो डबल कूटेंगे फिर। और जो वो 25 हज़ार का दिलाने वाले थे फिर वो भी नहीं मिलेगा, उससे भी हाथ धो दोगे। तो पहले लिमिट देख लो, लिमिट के हिसाब से बात करो फिर। और अभी के सिनेरियोस तो सबको पता ही हैं कि क्या हाल चल रहे हैं कोविड-19 की वजह से, कैसे सबके बैंड बजी पड़ी है बिज़नेस की। तो मिडिल क्लास फैमिली इतना नहीं कर पाएगी कि 50-60 हज़ार रुपये का आपको इस टाइम के ऊपर पीसी बना के दे। और बाकी जिन लोगों के पास है मोटा पैसा, जो मोटी बाटी वाले हैं, जिनके पास में सेविंग्स है, तो वो तो आपको 1 लाख तक का भी बना के दे देंगे, उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है। तो अब तक तो आप लोग समझ गए होंगे कि आज का जो पीसी होने वाला है वो बजट के अंदर होने वाला है। 25 से 30 हज़ार रुपये इसका बजट होगा। और इसमें हम कोई APU यूज़ नहीं करेंगे, CPU प्लस GPU यूज़ करेंगे। और 1080p रेजोल्यूशन पर आपको आराम से 60 FPS इस पीसी के अंदर मिल जाएंगे। तो अब बिना टाइम वेस्ट करते हैं वीडियो को शुरू। और अगर आप लोग चैनल पे नए आए हो तो आपको पता है सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को दबाना है। और वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो लाइक भी कर देना। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, ये एक बजट पीसी बिल्ड है 25 से 30 हज़ार रुपये में गेमिंग के लिए। तो यहाँ पे हम कोई महंगा सा CPU नहीं लगाने वाले हैं। 4.5 से लेके 5 हज़ार रुपये के अंदर आपको Ryzen 3 1200 मिल जाएगा, ऑनलाइन और ऑफलाइन। तो ये जो प्रोसेसर है फर्स्ट जनरेशन का है Ryzen का, Zen आर्किटेक्चर पर, यानी कि 40 नैनोमीटर की प्रोसेस टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है। इसकी बेस क्लॉक स्पीड है 3.1 गीगाहर्ट्ज़ और इसकी मैक्सिमम बूस्ट क्लॉक स्पीड है 3.4 गीगाहर्ट्ज़। 65 वॉट की ये TDP के साथ में आता है। इसमें आपको 4 कोर्स मिलेंगे, 4 थ्रेड्स मिलेंगे। तो ये वाला CPU हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि पहली चीज़ तो इसकी प्राइस बहुत कम है, 4.5 से 5 हज़ार रुपये के अंदर मिल जाता है। इसके साथ अगर हम एक अच्छा GPU पेयर कर लेते हैं तो 1080p की गेमिंग करा देगा 60+ FPS के ऊपर, हाई सेटिंग्स पर भी। और इसकी जगह पे हम लोग इंटेल का i3 9100F भी यूज़ कर सकते थे। उसके लिए आपको 1,500 रुपये ज़्यादा देने पड़ते। और साथ ही में अगर मदरबोर्ड की बात करें तो इंटेल के लिए जो मदरबोर्ड आता है वो स्टार्टिंग प्राइस आप मान लो 4,000 से आता है। और जो AMD के लिए A320 मदरबोर्ड आता है वो 3,300 रुपये में भी मिल जाता है। तो हमारा जो बजट है 25 से 30 हज़ार रुपये का, उसके अंदर Ryzen 3 1200 के साथ हम लोग जा सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं मदरबोर्ड की। तो यहाँ पे हम लोग लगाएंगे MSI का A320M Pro VDS मदरबोर्ड। तो ये मदरबोर्ड आपको 3,300 से लेके 3,500 रुपये के अंदर मिल जाएगा, ऑनलाइन और ऑफलाइन। और इस मदरबोर्ड के अंदर आप अपना CPU ओवरक्लॉक नहीं कर सकते हो। हालांकि जो Ryzen 3 1200 है वो एक अनलॉक CPU है, यानी कि आप उसको ओवरक्लॉक कर सकते हो, लेकिन इस मदरबोर्ड के अंदर नहीं कर सकते हो। तो इसके अंदर आप अपनी रैम को ओवरक्लॉक कर सकते हो। 2 रैम स्लॉट्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, तो टोटल आप 32 GB तक की रैम लगा सकते हो। लेकिन जब हम एक बजट PC बिल्ड कर रहे हैं तो 32 GB की रैम लगाएगा कौन A320 मदरबोर्ड में। और पोर्ट्स की बात करें तो सारे नॉर्मल पोर्ट्स इसके अंदर मिल जाते हैं। 6 USB 2.0 के भी पोर्ट्स मिलते हैं और 6 USB 3.1 के भी पोर्ट्स मिल जाते हैं। और इस मदरबोर्ड में आपको VGA पोर्ट भी मिल जाता है, DVI पोर्ट मिल जाता है। M.2 स्लॉट यहाँ पे नहीं है, तो आप M.2 NVMe SSD इसके अंदर नहीं लगा सकते हो। बाकी नॉर्मल सेट है SSD आप इसके अंदर लगा सकते हो। और अब बात कर लेते हैं ग्राफिक्स कार्ड की। तो AMD का RX 570 11,200 या 11,700-800 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन अमेज़ॉन पर, अदर वेबसाइट्स के ऊपर भी, और आप ऑफलाइन भी इसको चेक कर सकते हो। तो ये जो ग्राफिक कार्ड है ये इतना कैपेबल है कि आपको आराम से 1080p के रेजोल्यूशन पर 60+ FPS बहुत सारे गेम्स के अंदर मिल जाएंगे। लेकिन जो हैवी गेम्स हैं, जो ज़्यादा डिमांडिंग गेम्स हैं, उनके अंदर आपको 40-50 FPS भी 1080p पर मिल जाएंगे। और बाकी अगर हैवी गेम्स को अगर आप 720p पर चलाते हो तो वो भी 60+ आपको मिल जाएंगे। और अगर हम लोग बात करें GTA 5 जैसे पुराने गेम्स की, तो उसके अंदर भी आपको आराम से 60, 70, 80 FPS मिल जाएंगे। और अगर आप लोग ये वाला ग्राफिक कार्ड सेकेंड हैंड परचेज़ करते हो, यानी यूज्ड ग्राफिक कार्ड परचेज़ करते हो, तो आप 5,000 रुपये तक और बचा सकते हो। आराम से आपको 6,000 रुपये के अंदर मिल जाएगा।
और पावर सप्लाई की बात करें तो एनटेक का BP450P आप लगा सकते हो, 450 वाट का पावर सप्लाई 2200 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। बाकी अगर कॉर्सेयर का आपको 2500 में मिलता है तो आप वो भी ख़रीद सकते हो। और बात करें रैम की तो आप 8 GB की रैम लगा सकते हो कॉर्सेयर की 2400 मेगाहर्ट्ज़ पर। ये आपको आराम से 3500 या 3200 रुपये के अंदर मिल जाएगी। कुछ टाइम पहले ये 3200 रुपये में मिल रही थी अमेज़ॉन पर इसके जो प्राइसेस हैं अभी बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो आप चेक कर लेना ऑफ़लाइन अगर आपको सस्ते में मिल जाए। और स्टोरेज की बात करें तो आप 500 GB की हार्ड डिस्क लगा सकते हो सीगेट की तरफ से, 1500 से 1600 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगी। और अगर आप लोगों को 1 TB की हार्ड डिस्क चाहिए तो आप 1 TB भी लगा सकते हो, वो आपको 3000 रुपये की मिल जाएगी। और SSD की बात करें तो आप 120 GB की लगा सकते हो, 2100 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगी। इसके अंदर आप लोग अपनी विंडोज़ वगैरह को इंस्टॉल कर लेना। और बाकी अगर आप थोड़ा और पैसा लगा सकते हो तो आप 240 GB के SSD भी लगा सकते हो। तो स्टोरेज तो आपके ऊपर डिपेंड करती है आपको कितनी चाहिए, लेकिन जो हमारा बजट है 25 से 30 हज़ार, इसके अंदर हम 500 GB के हार्ड डिस्क और 120 GB की SSD ही लगा सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कैबिनेट की। तो आप कोई भी कैबिनेट लगा सकते हो। सारे कंपोनेंट्स परचेज़ करने के बाद में आपके पास लगभग 2000 रुपये तक बच जाएंगे, तो उन 2000 रुपये के अंदर आप कोई भी कैबिनेट लगा सकते हो। तो चिप्ट्रॉनिक्स का भी आप लगा सकते हो कैबिनेट। इसके अंदर का जो एयर फ्लो है उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, पर ये 2000 रुपये के अंदर मिल जाता है। इसमें बस एक सामने की तरफ RGB स्ट्रिप मिल जाती है, साइड में टेम्पर्ड ग्लास है और बैक में इसके एक 120 mm का एग्जॉस्ट फ़ैन है नॉन RGB। तो अगर 2000 रुपये के अंदर आपको एक कैबिनेट चाहिए तो आप इसको भी ले सकते हो। और बाकी भी मैंने यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखाए हैं आपको 2800 या 3000 रुपये के अंदर भी, तो आप वो सारे कैबिनेट्स भी देख सकते हो। और सेकंड कैबिनेट है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से ICE 200TG। तो ये वाला जो कैबिनेट है इसके अंदर आपको RGB स्ट्रिप मिल जाती है सामने की तरफ, और पीछे यहाँ पे आप लोगों को एक RGB फ़ैन मिल जाता है 120 mm का। साइड में ट्रांसपेरेंट आपको टेम्पर्ड ग्लास वगैरह मिल जाता है और एयर फ्लो इसका ठीक ठाक सा है। तो ये 2800-2900 रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। और अगर आप ऑफलाइन चेक करते हो तो 2500 या 2600 रुपये के अंदर भी आपको मिल सकता है। और थर्ड कैबिनेट है यहाँ पे कॉर्सर कार्बाइड कैबिनेट। तो थोड़ा सा टफ सा लगता है, ये दिखने में थोड़ा प्रीमियम सा लगता है। साइड में इसके टेम्पर्ड ग्लास है लेकिन फुल टेम्पर्ड नहीं है। और सामने की तरफ में इसको यहाँ पे आपको एक रेड कलर में LED मिल जाती है। और बाकी यहाँ पे डस्ट फिल्टर वगैरह लगे हुए हैं, एयर फ्लो इसका भी अच्छा है। तो आप ये भी देख सकते हो, 3000 से ऊपर के प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो ये था हमारा आज का PC बिल्ड 25 से 30 हज़ार रुपये में गेमिंग के लिए। और इसके अंदर आप लोग वीडियो एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हो और नॉर्मल टास्क तो इसके अंदर आराम से हो जाएंगे। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप लोग चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।